बचे हुए चावल की ये वाली रेसिपी ढोकला को भी टक्कर देती है। बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और शाम की चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हो। बचे हुए चावल को मिक्सी में ऐड करेंगे, साथ ही सूजी और दही डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। बोल में ट्रांसफर करके नमक, अदरक, हरी मिर्च की पेस्ट और थोड़ा सा तेल डालकर मिक्स करेंगे। अब इनो मिलाएंगे और दोबारा मिक्स कर लेंगे। ग्रीस की हुई प्लेट पर डालकर 20 से 25 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे और ठंडा होने पे ऐसे पीसेस में कट कर लेना है। तड़के के लिए तेल गरम करके राई, हरी मिर्च और तिल मिलाकर सौटे करेंगे। बनाया हुआ नाश्ता ऐड करके पाव भाजी मसाला, पोड़ी मसाला और हरा धनिया मिलाकर मिक्स करेंगे। सुपर यमी नाश्ता बनके रेडी है। चटनी या सॉस के साथ जब मन करे एंजॉय कीजिए।